Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare,
Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare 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 Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Jay Radha Sam Sundar Radha Sam Sundar Radhe जय कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम गोलोक वृंदावन धाम जय गौरनिताय जय गौरनिताय गौरनिताय जय गौरनिताय जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद जय जय गुरुदेव जय जय गुरुदेव नित्य गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 आसन सबके लिए चाहिए कल से आसन देना चाहिए उसको कथा के बाद समेट करके रख देना चाहिए विधान के अनुसार श्रोता को आसन देना चाहिए उनका सम्मान करना चाहिए कुर्सी और नीचे का कितना रहेगा अनुपात वो तो लोग ही बतलाएंगे निर्धारित कर लीजिएगा ज़्यादा उम्मीद है कि कुर्सी कुछ कम करना पड़ेगा जो हो तो पता चलता रहेगा हारमोनियम नहीं कोई बजा पाएगा हम लोग बड़े कलाकार हैं मेल नहीं बैठ पाता है मृदंग का मेल बैठ जाए उतना ही काफी है जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय राधा माधव कुंज बिहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी गोपी जन गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी जय
यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरावन श्यारी यमुना तीरावन श्यारी जय राधा माधव कुंज विहारी जय राधा माधव कुंज विहारी जय राधा माधव कुंज विहारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी जय गोपी जन वल्लभ गिरिवर धारी गोपी जन वल्लभ यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीरावन श्यारी यमुना तीरावन श्यारी यमुना तीरावन श्यारी जय राधा माधव कुंज विहारी जय राधा माधव कुंज विहारी हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे
श्याम सुंदर राधे, जय राधा श्याम सुंदर राधा श्याम सुंदर राधे, जय कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम, जय कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम जय कृष्ण बलराम, जय गौर निताय जय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय, जय गौर निताय गौर निताय गौर निताय जय गौर निताय, जय प्रभुपद जय प्रभुपद प्रभुपद त्रिल प्रभुपद, जय प्रभुपद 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 जय प्रभुपद, जय ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राज काचार्य अष्टोत्तर सत श्री श्रीमद एशी भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद की, इस्कान संस्थापकाचार्य श्रील प्रभुपाद की, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की, नामाचार्य श्रील हरिदास ठाकुर की, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की, श्री श्री राधा कृष्ण गोप गोपीनाथ श्याम कुंड राधा कुंड गिरी गोवर्धन की, श्री वृंदावन धाम की, श्री मथुरा धाम की, मायापुर नवदीप धाम की, पुरुषोत्तम क्षेत्र जगन्नाथपुरी धाम की, गंगा माई की, यमुना माई की, श्री श्री कृष्ण बलराम की, श्री श्री राधा श्याम सुंदर की, श्री श्री निताई गौर सुंदर की, समवेत भक्त वृंद की, श्री श्री गुरु एम गौरांग की। अब और कुछ है कृत्य, धर्मात्मा प्रभु कुछ है बोल दीजिए, दो चार वाक्य माइक दे दीजिए, कॉर्डलेस है चालू। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा। तो आप सबका बहुत बहुत स्वागत है महाराज के कथा में। आज से लेके 7 तारीख तक ये कथा चलेगी कि कृष्ण बलराम वृंदावन वासियों से भेंट करते हैं और कुरुक्षेत्र में। तो इसलिए जो कथा का शीर्षक है वो है कुरुक्षेत्र मिलन। तो हम बहुत आभारी हैं कि महाराज वृंदावन में ही बसे हुए हैं और महाराज अपने प्रचार कार्यों के अलावा हमारे लिए भी समय निकालते हैं। और कुछ महीना पहले हम लोग उद्धव जी की ब्रज यात्रा के ऊपर सुने थे और अभी कृष्ण बलराम वृंदावन वासियों से भेंट करते हैं, उसके ऊपर कथा सुनेंगे। तो हम बहुत बहुत आभारी हैं महाराज से और आप सब सबका स्वागत है। और महाराज से निवेदन करते हैं कि महाराज कथा का प्रारंभ करें और हर दिन ये कथा चलेगी 10:30 से 1:30 बजे तक, पर आज 1 बजे तक है क्योंकि एकादशी का प्रसाद 1 बजे होता है। तो महाराज के चरणों में प्रार्थना करते हैं कि महाराज कथा हमारे ऊपर बरसन करें। हरे कृष्णा। हिज होलीनेस वृंदावन चंद्रदास गोस्वामी महाराज की जय। हिज डिवाइन ग्रेस श्रील प्रभुपाद की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। समवेत भक्त वृंद की जय। ओम अज्ञान्तिमिरांधस्य
ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंध दीन बंध जगतपते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। नमो महावदान्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरतुषे नमः। श्री चैतन्य मनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले सोयं रूपः कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। यहाँ हम लोग कुरुक्षेत्र के मेला के विषय में सुनेंगे। कुरुक्षेत्र में बहुत बहुत लोग इकट्ठा हुए, तीन अध्याय में इसका वर्णन किया गया है। इन अब हम लोग समास व्यास योगतः कहीं कहीं थोड़ा सा विस्तार से सुनेंगे, कहीं कहीं संक्षेप में सुनेंगे, लेकिन कथा प्रारंभ करने के पहले थोड़ा एक श्लोक पर हम लोग विचार करेंगे। और भागवत की महिमा है, जीवन की सफलता के विषय में इस श्लोक में व्यक्त है। और पहले इस श्लोक पर विचार करके इसके बाद हम लोग प्रसंग प्रारंभ करेंगे। आप लोग इस श्लोक की आवृत्ति कीजिए, करने का प्रयास कीजिए। ठीक से तो सेटिंग नहीं किया है, चार लाइन में रखता तो दिखाई देता। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। यहि न श्रुतं भागवतं प्राणं न आराधितः यहि पुरुषः पुराणः हुतं मुखे न एव धरामराणां तेषां वृथा जन्म
गतम नराणाम जैर्न श्रुतम भागवतम पुराणम नाराधितो यहि पुरुषः पुराणः हुतं मुखे नैव धरामराणाम् तेषां वृथा जन्मगतं नराणाम् येन श्रुतं भागवतं पुराणम् नाराधितो यहि पुरुषः पुराणः हुतं मुखे नैव धरामराणाम् तेषां वृथां जन्मगतं नराणाम् यहि जिनके द्वारा न नहीं श्रुतम सुना गया भागवतम पुराणम भागवत पुराण नाराधित नहीं आराधित किए गए यही जिनके द्वारा पुरुषः पुराणः पुराण पुरुष हुतम हवन मुखे मुख में न नहीं एव ही धरामराणा पृथ्वी के देवताओं के तेसाम उनका वृथा व्यर्थ जन्म जन्म गतम चला गया नराणा मनुष्यों का जिस व्यक्ति के द्वारा जिनके द्वारा भागवतम का श्रवण नहीं किया गया जिनके द्वारा आदि पुरुष की आराधना न की गई और धरामराणाम जो पृथ्वी के देवता हैं ब्राह्मण वैष्णव उनके मुख में हवन नहीं किया गया तो ऐसे व्यक्ति का जीवन व्यर्थ चला गया। जीवन को सफल बनाने वाले तत्व हैं उसमें भागवत का श्रवण करना भगवान की आराधना करना और ब्राह्मण वैष्णवों के मुख में हवन करना यह कार्य कर रहे हैं तो जीवन सफल है। यह काम नहीं किए मनुष्य का जीवन तो निष्फल चला गया। पशु पक्षी के विषय में नहीं कह रहे, मनुष्य का जीवन तभी सफल होगा जब यह कार्य करेंगे। जो लोग वृंदावन में रहते हैं मंदिर के संपर्क में है तो सब कार्य करते रहते हैं, यहाँ रोज भागवत की कथा होती है भागवत सुनते हैं भगवान की आरती होती है उसमें भाग लेते हैं आराधना करते हैं और समय समय पर वैष्णवों के मुख में आहुति भी देने का अवसर आता रहता है तो जीवन सफल है। लेकिन जो लोग दूसरे शहर में हैं और उनके लिए ऐसा अवसर नित्य सुलभ नहीं है, कुछ भक्त कुरुक्षेत्र के ग्वालियर के
हमारे पास आए थे, हमसे तो बहुत परिचय नहीं था, लेकिन वे अपने इच्छा प्रकट किए कि हम लोग अपने स्वजनों के साथ, परिवार के साथ वृंदावन में भागवत का श्रवण करना चाहते हैं, तो इसलिए विशेष आयोजन किया गया। और भागवतम का श्रवण करना जीवन को सफल बनाना, भागवत नहीं सुने तो जीवन निष्फल चला गया। तो अच्छा ये उपक्रम है, यद्यपि हमको एकदम समय का अभाव था, दूसरा दूसरा कार्य था, लेकिन कई एक बार एक लोग आग्रह करने लगे हमको इस प्रसंग को दूसरे जगह बोलने के लिए पढ़ना था, सोचे कि चलो उसी में कुछ पढ़ लेंगे। बहुत ही भारी लग रहा था कथा करना, लेकिन अब कथा का डेट पड़ गया और कई एक भक्त यहाँ उपस्थित हो गए, कई एक जगह से भक्त आए हैं, अब तो हम अपना मजबूरी समझते हैं, हमारी बाध्यता है कि कथा करनी ही है। अब जितना हमको सफलता मिले, पहले से तैयार नहीं है, जैसे लोग आग्रह कर रहे थे तो हमारे मन में था कि ऐसे टरका दूंगा, कुछ कर दूंगा, यानी सीधा से था। हम लोगों के एक कहावत कहते हैं कि बिना मन के विवाह कनपटिए सिंधु, उसी चेतना में था। लेकिन जैसे आप लोग उपस्थित हुए हैं, जो भी हमारी क्षमता होगी उसके अनुसार श्रीमद् भागवतम के कुछ अंश को प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। लेकिन एक चीज ध्यान रखना चाहिए कि जो समय निर्धारित किया गया है तो उस समय पर उपस्थित होना। बीच बीच में लोग आते रहते हैं तो कथा में विक्षेप होती है, तो एकदम सत्य बात है 10:30 से 1:30 बजे तक का समय है। और प्रारंभ में थोड़ा सा कीर्तन होगा, इसके बाद कथा प्रारंभ होगी, और समय से कुछ पहले ही समाप्त कर दिया जाएगा, क्योंकि 1:30 बजे से यहाँ दूसरा क्लास चलता है, तो प्रारंभ करने में कोई विलंब नहीं होगा, समाप्त भले ही पहले हो जाएगा। तो अभी से तैयार रहना चाहिए, समय को ध्यान में रख करके समय से उपस्थित हो जाना चाहिए, 10:45 तक आ जाइए, नहीं तो कथा में विक्षेप आने पर हो सकता है कि अंदर से दरवाजा बंद करके रखा जाएगा। हम लोग कुरुक्षेत्र के मिलन का प्रसंग प्रारंभ करेंगे। ये श्रीमद् भागवतम के 10वें स्कंध के अध्याय 82 में दिया गया है। हम फिर से श्लोक की आवृत्ति करेंगे और कथा प्रारंभ करेंगे। हम लोग आवृत्ति करेंगे श्रीमद् भागवतम के 10वें स्कंध के 82 अध्याय का 1 नंबर का श्लोक। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। श्री सुक उवाच अथ एकदा अथैकदा द्वारवत्यां वसतः रामकृष्णयोः सूर्योपरागः सुमहान् आसीत् कल्पक्षये यथा
श्री शुक उवाच अथैकदा द्वारभत्याम् वसतो रामकृष्णयोः सूर्यो परागः सुमहान् आसित कल्पक्षये यथा। श्री शुक उवाच अथैकदा द्वारभत्याम् वसतो रामकृष्णयोः सूर्यो परागः सुमहान् आसित कल्पक्षये यथा। अथैकदा द्वारभत्याम् वसतो रामकृष्णयोः सूर्यो परागः सुमहान् आसित कल्पक्षये यथा। श्री शुक उवाच श्रील सुखदेव गोस्वामी ने कहा अथ तब एकदा एक बार द्वारवत्याम द्वारका में बसतो रहते हुए राम कृष्णयो श्री बलराम तथा श्री कृष्ण के सूर्य का उपराग ग्रहण सुमहान अत्यंत विशाल आसीत था कल्प ब्रह्मा के एक दिन के क्षय अंत होने पर यथा जिस तरह। अनुवाद और तात्पर्य। अनुवाद श्रील सुखदेव गोस्वामी ने कहा एक बार जब श्री बलराम तथा श्री कृष्ण द्वारका में रह रहे थे तो ऐसा विराट सूर्य ग्रहण पड़ा मानो भगवान ब्रह्मा के दिन का अंत हो गया हो। तात्पर्य जैसा कि श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर इंगित करते हैं अथ तथा एकदा शब्द संस्कृत साहित्य में प्रायः नवीन कथा की शुरुआत करने के लिए प्रयुक्त होते हैं। यहाँ ये शब्द विशेष रूप से सूचित करते हैं कि कुरुक्षेत्र में यदुओं तथा वृष्णियों के पुनः मिलाप के विषय में कालक्रम के सिलसिले से बाहर होकर सुनाया जा रहा है। श्री सनातन गोस्वामी ने वैष्णव तोषणी टीका में बतलाया है कि इस 82वें अध्याय की घटनाएं भगवान श्री बलदेव की ब्रज यात्रा अध्याय 65 के बाद तथा महाराज युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ अध्याय 74 के पूर्व की है। आचार्य तर्क देते हैं कि ऐसा ही होना चाहिए क्योंकि कुरुक्षेत्र के सूर्य ग्रहण के समय सारे कुरुओं ने जिनमें धृतराष्ट्र युधिष्ठिर भीष्म तथा द्रोण सम्मिलित थे श्री कृष्ण से मित्र की तरह मिले और उनकी संगति का प्रसन्नता पूर्वक लाभ उठाया। दूसरी ओर राजसूय यज्ञ में दुर्योधन के पांडवों के प्रति जोर की ईर्ष्या भड़क उठी। इसी के तुरंत बाद दुर्योधन ने युधिष्ठिर तथा उनके भाइयों को जुआ खेलने के लिए आमंत्रित किया जिसमें छल से उनका साम्राज्य छीनकर उन्हें वनवास दे दिया गया। वनवास से पांडवों की वापसी के तुरंत बाद ही कुरुक्षेत्र का महायुद्ध हुआ जिसमें भीष्म तथा द्रोण मारे गए। अतएव ऐसा किसी भी तर्क के अंतर्गत संभव नहीं है कि कुरुक्षेत्र में सूर्य ग्रहण राजसूय यज्ञ के बाद पड़ा हो। जगत गुरु श्रील प्रभुपाद की। तात्पर्य हम लोग पढ़े लेकिन एक बार इस पर पुनर्विचार कर लेना चाहिए।
हमारे समझ से जो सनातन गोस्वामी के नाम में विचार दिया जा रहा है वास्तव में दूसरे आचार्यों का है, विश्वनाथ चक्रवर्ती पाद जी का है। सनातन गोस्वामी के विचार को भी मैं यहाँ रखूँगा। जैसा आप तात्पर्य में सुन रहे हैं कि सुखदेव गोस्वामी कथा प्रारंभ कर रहे हैं तो अथ शब्द का प्रयोग कर रहे हैं, अथई कदा। और अथ शब्द बड़ा मंगल है और भिन्नोपक्रम है, कोई क्रम के भिन्नता होती है तो इस शब्द का प्रयोग किया जाता है। श्रीमद् भागवतम का हम अवलोकन करें और इसके पहले सुदामा जी से कृष्ण कैसे मिले हैं इसका वर्णन किया गया। लेकिन अथ शब्द से यह इंगित किया गया है कि इन लीलाओं का कोई क्रम नहीं है, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि भगवान सुदामा जी से मिले उसके बाद की लीला है। इस क्रम के छेदन के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया, एक विचार। और दूसरा सिद्धांत है कि अथ शब्द का प्रयोग कर रहे मंगल के विषय में, ब्रजवासियों के लिए यह लीला यह घटना बहुत मंगलप्रद है। ब्रजवासी कृष्ण बलराम के विरह में बहुत आतुर थे। अब सुखदेव गोस्वामी देख रहे हैं कि ब्रजवासियों को शांति मिलेगी, उनका जो बहुत भारी कष्ट है, विरह है, तो कुछ शिथिल होगा। तो ब्रजवासियों के भावना में परम मंगल का संकेत करते हुए अथ शब्द का प्रयोग किया। अब एकदा एक समय की बात है। अब एकदा एक समय, वो कौन समय है और इसको आचार्यों ने निर्धारित करने का प्रयास किया है। दो चीज है तो सर्वमान्य है, भगवान ब्रज से मथुरा गए, मथुरा से द्वारका चले गए और बलराम जी को ब्रज में भेजे, पहले उद्धव जी को भेजे फिर बलराम जी को भेजे। एक कुरुक्षेत्र में जो ब्रजवासियों का मिलन हुआ है तो इतना तो स्थापित बात है कि बलराम जी ब्रज की यात्रा किए उसके बाद की है। और महाभारत युद्ध के पहले, इसमें कोई विवाद नहीं है। लेकिन एक बहुत विशिष्ट घटना है, महाराज युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ किए थे। अब यहाँ विवाद है, थोड़ा विचार में अंतर है। एक ग्रुप यह मानता है कि कुरुक्षेत्र का मिलन राजसूय यज्ञ के बाद है और एक ग्रुप यह मान रहा है कि ना, ये राजसूय यज्ञ के पहले का। दोनों पक्ष का अपना अपना विचार है, अब निर्णय तो हम नहीं कुछ दे पाएंगे लेकिन विचार को जरूर रखने का प्रयास करेंगे। और कार यथाई कदा द्वारवत्या बसतो राम कृष्णयो, कि एक बार की बात है जब कृष्ण बलराम सुख पूर्वक द्वारका में निवास कर रहे थे। राम कृष्ण यो, ये दो शब्द के आधार पर श्रीपाद सनातन गोस्वामी लिखते हैं कि बहुत ही सुखद द्वारका का वातावरण था, सब लोग
आनंद से रम रहे थे, सुख का अनुभव कर रहे थे। उस समय सूर्यो पराग सुमहान आसित कल्पक क्षय यथा, उसी समय एक सूर्य ग्रहण का योग आया। सूर्य ग्रहण के विषय में कह रहे कि सुमहान, ये बहुत विशेष था। सुमहान मतलब बहुत देर तक, दीर्घ काल तक सूर्य ग्रहण था, और कल्पक क्षय यथा, जैसे कल्प के क्षय में सूर्य अदृश्य हो जाते हैं, तो वैसे यह ग्रहण था, मतलब सर्वग्रास ग्रहण था। सर्वग्रास से ग्रहण का अर्थ है कि सूर्य अदृश्य हो जाते हैं कुछ देर के लिए, लेकिन कभी कभी देखा जाता है कि सर्वग्रास ग्रहण थोड़े देर के लिए होता है, लेकिन कह रहे सुमहान, ये जो सर्वग्रास ग्रहण है तो बहुत देर तक चला, अधिक देर तक चला, इसलिए इसको सुमहान कह रहे। ये बहुत लंबे समय तक ग्रहण रहा। और जो हो बसतो राम कृष्णयो द्वारवत्या, द्वारका में कृष्ण बलराम निवास कर रहे, सुखपूर्वक निवास कर रहे। आप जानते हैं और हमको निर्देश दिया गया है कि बहुत लोग नए नए रहेंगे, और इसलिए मैं मान करके चल रहा हूँ कि बहुत लोग ऐसे हैं जो बहुत चीज नहीं भी जानते हैं। वृंदावन का एक स्तर है, हम लोग बोलते हैं तो कई एक चीज मान करके चलते हैं तो सब जानते होंगे, तो उसको छोड़ देते हैं। लेकिन जो आयोजक हैं, कोऑर्डिनेटर हैं, तो पहले ही कहे हैं कि बहुत लोग नए नए रहेंगे, उनको ध्यान में रखना है। भगवान ने अवतार ग्रहण किए तो तीन जगह लीला किए, ब्रज में, मथुरा में और द्वारका में। ब्रज में 11 साल तक रहे। अब 11 साल में भी 3.5 साल तक, लगभग 3.5 साल तक, 3 साल 4 महीना कुछ दिन महावन में रहे और फिर वृंदावन में आ गए। तो 11 साल तक ब्रज में रहे और इसके बाद मथुरा चले गए, लगभग 18 साल तक मथुरा में रहे और इसके बाद द्वारका में चले गए, और लगभग 100 साल तक द्वारका में रहे, और कुल मिला करके लगभग 129 साल भगवान प्रकट लीला किए। तो द्वारका में अधिक समय तक निवास किए। बसतो द्वारवत्या, बसत सुखपूर्वक निवास कर रहे हैं, और इस आधार पर कुछ आचार्यों का कथन है कि यह घटना राजसूय यज्ञ के बाद है। राजसूय यज्ञ में भगवान हस्तिनापुर गए थे और उस समय द्वारका पर आक्रमण कर दिया साल्व। साल्व बड़ा ही शक्तिशाली व्यक्ति था, तो साल्व का वध किए भगवान, और उसके बाद अब द्वारका में निवास कर रहे हैं, शांति से निवास कर रहे हैं। अब द्वारका पर कोई हमला नहीं कर रहा है, और कह रहे हैं कि राजसूय यज्ञ के बाद साल्व का वध किए, उसके बाद कुरुक्षेत्र की यात्रा है। थोड़ा क्रम समझ लेना चाहिए। भगवान द्वारका में निवास करते हैं तो उनका एक दिनचर्या है। भगवान तो राजकीय ठाट में रहते हैं द्वारका में, और उनका व्यवहार भी राजा जैसा है। वे अपने रानियों के साथ रात्रि में सोते हैं,
रात्रि में अपने पत्नियों के साथ रहते हैं, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में जग जाते हैं और आसन छोड़ देते हैं, अपना शयन आसन छोड़ देते हैं। यद्यपि भगवान के पत्नियों को बहुत बुरा लगता है, भगवान को जगाने के लिए भौंरे गुंजार करने लगते हैं, सुंदर हवा चलती है, हवा से पक्षी जग जाते हैं, वो पक्षी कलरव करने लगते हैं, खास करके अब मुर्गा बोलते हैं और उन मुर्गाओं को तो कृष्ण की पत्नियां गाली देने लगती हैं। उनको यही लगता है कि इनके बोलने से कृष्ण हम लोगों को छोड़ करके जाते हैं। उनको यह विचार नहीं आता है कि मुर्गा तो भोर के समय में बोलते हैं, भोर का समय आ गया इसलिए बोलते हैं। उनके मन में यही विचार आता है कि मुर्गा हमारे प्रियतम को दूर कर देते हैं, ये गूंगे हो जाते हैं बहुत अच्छा रहता, ये न बोलते न कृष्ण हमसे दूर जाते हैं। वे तो गालियां देती हैं, लेकिन कृष्ण आते हैं, हाथ पैर धोते हैं और पवित्र वस्त्र धारण करके ध्यान करते हैं। प्रसन्न करण, प्रसन्न मन से ध्यान करते हैं। अभी भगवान किसका ध्यान करते हैं? भगवान का ध्यान करते हैं, आत्मानम अपना ध्यान करते हैं। भगवान अपने लिए भी बहुत आकर्षक हैं, विस्मापनम स्वस्य ओ खुद ही विस्मय में पड़ जाते हैं, तो अपना ध्यान करते हैं। अब किसी को यह बात डाइजेस्ट नहीं होगा कि अपना ध्यान करने का क्या मतलब, जैसे भक्त लोग हैं जिसकी भक्ति करते हैं उसका ध्यान करते हैं, भक्त भगवान की भक्ति करते हैं, भगवान के भक्त हैं तो भगवान का ध्यान करते हैं, और भगवान किसके भक्त हैं? भगवान तो अपने भक्तों के भक्त हैं। भगवान भक्त भक्तिमान, भगवान भक्तों के भक्त हैं तो भगवान भक्तों का ध्यान करते हैं। सुबह सुबह जग करके रोज भक्तों का ध्यान करते हैं, या अपना ध्यान करते हैं, इसके बाद स्नान करते हैं, स्नान करके मंगल द्रव्य का स्पर्श करते हैं और ब्राह्मणों को दान देते हैं। पहले दान देने के पहले मंदिर में जाते हैं, देवता का दर्शन करते हैं, गायों का दर्शन करते हैं, बैल का दर्शन करते हैं, ये सब मंगल दर्शन है। और इसके बाद वे दान देते हैं, रोज दान देते हैं और गायों का दान करते हैं। कई एक चीज दान करते हैं, मुख्य रूप से गाय का दान। और गाय के विषय में लिखा गया है कि गाय को वस्त्र से सजा करके, उनके खुर को सोना से चांदी से मढ़ करके, सिंह को सजा करके, और जो सीधी साधी गाय हैं और दूध देने वाली हैं और अभी नजदीक में बच्चा दी है, तो ऐसे गायों का दान करते। भगवान का ये रोज का कार्य है, ये दिनचर्या है। और जो साधन संपन्न व्यक्ति हैं तो ऐसा ही दिनचर्या व्यतीत करते हैं। आप महाराज युधिष्ठिर के विषय में पढ़ते हैं प्रथम स्कंद में कि उनका रोज का रूटीन था, ब्राह्मणों के अर्चना करते थे, उनको दान देते थे। गो तिल गो भूमि रुक्मही, महाराज युधिष्ठिर का नियम था कि रोज ब्राह्मणों को तिल दान करते थे, गाय दान करते थे, भूमि दान करते थे और सोना दान करते थे।
ये रोज का रूटीन था। और दान देने के बाद अपने गुरुजनों को नमस्कार करने के लिए जाते थे, गुरु वंदनाय, गृहम प्रविष्ट गुरु वंदनाय। दो बात है, बड़े लोगों का सम्मान करते हैं लोग, वंदना करते हैं, मिल गए तो नमस्कार कर देंगे, लेकिन युधिष्ठिर महाराज का यह नियम नहीं था। उनके आवास में जा करके और रोज नमस्कार करते थे, और गृहम प्रविष्टम गुरु वंदनाय। अब एक दिन गए धृतराष्ट्र को नमस्कार करने के लिए, तो वहां देखे कि धृतराष्ट्र नहीं है, गंधारी भी नहीं है। जो हो, हम यह कह रहे हैं कि यह सदाचार है, रोज दान देते हैं, तो भगवान भी सदाचार का पालन करते, रोज गाय का दान देते, दुधारू गाय का, सिद्धि गाय का, जो कम उम्र की गाय है, मतलब युवावस्था की है, उसको दान देते थे। तो रोज का नियम है। आज भी बहुत लोग हैं कि रोज गाय का दान तो नहीं करते हैं, लेकिन गाय के लिए दान जरूर करते हैं। भी अच्छा तो होगा कि रोज गाय का ही दान करें, लेकिन यह तो संभव नहीं लग रहा है, लेकिन इतना तो जरूर संभव है कि गाय के लिए रोज दान करें। यह कोई भी कर सकता है और बहुत लोग करते हैं। रोज नहीं कर सकते हैं और कभी कभी जरूर जाकर के दान करना चाहिए। 5 मिनट का रास्ता है, भक्ति वेदांत गोशाला बहुत दूर नहीं है। गाय दान करना बहुत ही मंगल माना जाता है, लेकिन गाय नहीं दान कर रहे हैं तो गाय के लिए दान जरूर करना चाहिए। और भगवान का रोज का नियम था। अब इसके बाद भगवान अपने को सजाते थे, अच्छा से कपड़ा पहन करके और हार इत्यादि पहन करके तैयार होते थे, दारुक रथ लेकर के आते थे। दारुक सारथी हैं और भगवान के साथ सात्यकी जी रहते थे रक्षा के लिए और विचार देने के लिए, काउंसलिंग के लिए उद्धव जी। तो रोज का रूटीन है। और एक दिन के दिनचर्या का वर्णन कर रहे सुखदेव गोस्वामी, तो भगवान तैयार हुए और दारुक आकर के नमस्कार किए और भगवान का हाथ पकड़ करके रथ पर बैठाए। भगवान सुधर्मा सभा में गए, सुधर्मा सभा में बैठे तो बंदीजन उनकी स्तुति करने लगे, सब लोग स्तुति करने लगे। और तब तक उस सभा में एक अनजान व्यक्ति दिख गया, एक व्यक्ति ऐसा आ गया कि जिसको पहले से कोई नहीं देखा गया। अब उसको भगवान के पास बतलाए, कोई व्यक्ति मिलने के लिए आया है, भगवान की सहमति ले करके और उनको प्रस्तुत किया गया सभा में। तो वह व्यक्ति बतलाया कि हम दूत हैं, राजा लोग हमको भेजे हैं। वो जरासंध है, कितना 20,000 ना आयते देश, 20,000 राजाओं को बंदी बनाया था। और राजा लोग एक व्यक्ति को भेजे कृष्ण के पास अपने मुक्ति के लिए। और राजा लोग पत्र दिए थे, पत्र को वो पढ़ने लगा, खड़ा हो करके भगवान के समक्ष वो पत्र पढ़ रहा है। वो राजाओं की बात को रख रहा है, कृष्ण कृष्णा प्रमेयात्मन प्रपन्न भय भंजन, हे कृष्ण आप तो अप्रमेय हैं, आपका था कोई नहीं लगा सकता, और जो व्यक्ति आपके प्रपन्न है, शरणागत है, तो उनके भय को आप नाश करने वाले। अब कई एक बात कह रहे हैं, उसमें एक बात कह रहे हैं
कि लोके भवान जगदिन कलयावतीर्ण, आप तो सारे लोक के ईश्वर हैं, अपने कलाओं के साथ अवतीर्ण हुए हैं। सदरक्षणाय खल निग्रहाय खल सदरक्षणाय खल निग्रहणाय चान्य, आप अवतार लिए हैं तो अवतार का दो उद्देश्य है, दुष्टों का निग्रह करते हैं और सज्जन की रक्षा करते हैं। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कश्चित त्वदीय मतियात निदेश मीस किमुवा जन सुकृत मृच्छति तन विद्म, आप दुष्टों के कंट्रोल के लिए उनके नियमन के लिए ही अवतार ग्रहण करते हैं। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि कुछ कुछ लोग आपके अनुशासन का अतिक्रमण कर देते हैं, आपके नियम का उल्लंघन कर देते हैं। तो यह बात समझ में नहीं आती कि आप ही ईश्वर हैं तो आपके अनुशासन का अतिक्रमण वे कैसे करते हैं, और किमवा जन सुकृत मृच्छति तन विद्म, और जो व्यक्ति आपके शरण में है तो कष्ट क्यों पाता है, आपकी भक्ति कर रहा है, आपके शरणागति में है और फिर वो प्रारब्ध का भोग कैसे कर रहा है, उसको जो कष्ट मिल रहा है तो क्या माना जाए कि वह अपने प्रारब्ध का भोग कर रहा है, अपने कर्म फल को भोग रहा है, अपने भाग्य को भोग रहा है। तो राजा लोग अपना आश्चर्य व्यक्त कर रहे हैं कि दो बात हम लोगों को समझ में नहीं आती है कि आप ही सारे संसार के ईश्वर हैं और दुष्टों के रक्षा दुष्टों के निग्रह के लिए उनको समित करने के लिए अवतार ग्रहण किए हैं, फिर भी कुछ लोग आपके कंट्रोल से बाहर हो जाते हैं, ये बात नहीं समझ में आती है। और जो आपके शरण में हैं वे भी दुख भोग रहे हैं, वो प्रारब्ध आपके बस से बाहर है क्या, वो क्यों दुख भोग रहे हैं। प्रपन्न भंजन जो आपके शरणागति में है उसके दुख को दूर करते हैं, लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि जो आपके आश्रित है उसको भी दुख मिल रहा है। तो हमको ये बात समझ में नहीं आ रही, क्या प्रारब्ध क्या भाग्य आपसे भी प्रबल है, ये तो हो नहीं सकता कि प्रारब्ध या भाग्य आपसे प्रबल हो, लेकिन हम लोग बात समझ नहीं रहे कि क्यों वे दुख भोग रहे हैं। और वे अपनी बात कह रहे हैं कि हम लोग बंदी बना लिया है, हम लोग कष्ट भोग रहे हैं और हमारी रक्षा कीजिए आप। और राजा लोग कह रहे हैं कि थोड़ा आपके भी जिम्मेवारी है, क्योंकि हम लोगों को बंदी इसलिए बना लिया है कि उसको पता चल गया कि हम आपके आदमी हैं, आपके अनुकूल हैं, आपके आश्रय में हैं, और इसलिए वो बंदी बना लिया। तो आपके आश्रय में रहने के कारण वो बंदी बना लिया है, और हम लोगों को मुक्त कीजिए। और जस्मत प्रजा रुजति नोजित तद विदेही, आप इस फैक्ट को समझ लीजिए कि हम आपकी प्रजा हैं, आपके आश्रित है, इसलिए वो कष्ट दे रहा है। और इस प्रकार बंदी राजाओं के बात को रखा। और इति मागध संरुद्ध भगवान दर्शन कांक्षिण प्रपन्ना पाद मूलम ते दीनानाम सम विधीयता। फिर दूत अपना विचार रख रहे हैं कि जरासंध उनको कैदी कर लिया है, वे आपका दर्शन चाहते हैं, भगवत दर्शन कांक्षिण उनकी यही अभिलाषा है कि आपका दर्शन करें, तो आप उनके शांति का विधान कीजिए। राजा लोग लिखे थे कि कोई दूसरा बंदी बनाया होता तो हम लोग कोई और आश्रय भी
ढूंढ सकते थे, देख सकते थे, विचार कर सकते थे, लेकिन जरा संत बंदी बनाया है तब इस स्थिति में आपके अतिरिक्त कोई दूसरा विकल्प नहीं है। अब जरा संत का अतिक्रमण करने वाला कोई दूसरा नहीं है, एक आपको छोड़ करके कोई सहारा नहीं है। अब दूत कहा कि आपको उनको शांति प्रदान करना चाहिए, और तब तक वहां नारद जी आ गए। अब नारद जी वहां उपस्थित हुए, बीड़ा बजाते हुए वहां उपस्थित हुए। वो पीताम्बर धारण किए थे, पीत वस्त्र पहने थे, भगवान खड़ा होकर के उनका सत्कार किया, और नारद जी से कहने लगे कि आपके लिए कुछ भी अज्ञात नहीं है, आप तो अंदर और बाहर सब कुछ जानने वाले हैं, आप घूमते रहते हैं, तो बतलाइए कि इस समय हमारे फुआ के लड़के कैसे हैं, उनकी क्या स्थिति है, वे क्या करना चाहते हैं। और नारद जी बतलाए कि वे लोग यज्ञ करना चाहते हैं, और उनकी इच्छा है कि आप उसमें सहायता कीजिए, आप उसमें सहयोग कीजिए। वे अपनी इच्छा प्रकट किए हैं, हमसे संदेश भेजे हैं कि जा करके कृष्ण के पास कहानी कहिएगा कि हम उनका सहयोग चाह रहे हैं, हम उनकी उपस्थिति चाह रहे हैं। और एक तरफ है बंदी राजाओं के दूत आकर के कह रहे हैं कि राजाओं को शांति प्रदान कीजिए, दूसरे तरफ है नारद जी आकर के कह रहे हैं कि आपके भाई युधिष्ठिर आपका सहयोग चाह रहे हैं, वे यज्ञ करना चाहते हैं। अब भगवान थोड़ा दुविधा में पड़ गए कि क्या करना चाहिए। जो द्वारका के निवासी थे, खास करके युवक, तो वे सुने कि बंदी बनाया है जरासंध, और वे प्रार्थना कर रहे हैं अपने मुक्ति के लिए, तो वे तो बड़े उत्साह में हो गए। उनका यही विचार था कि तुरंत चल करके उनको खोल दिया जाए, अब क्या विलंब करना है, जब हमारी सहायता चाह रहे हैं, हमारे आश्रय में आए हैं, तो विलंब करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अब भगवान थोड़ा दुविधा में पड़ गए। उद्धव जी से कहे कि आप ही हमारे नेत्र हैं, हम तो आपके माध्यम से देखते हैं, तो अब बतलाइए कि हमारा क्या कर्तव्य, हमको क्या करना चाहिए, पहले क्या करना चाहिए। उद्धव जी बतलाए कि देखिए, दोनों स्थिति में जरा संध पर विजय प्राप्त करना आवश्यक है, चाहे बंदियों को मुक्त करना है या चाहे राजसूय यज्ञ का संपादन करना है, तो दोनों स्थिति में जरा संध पर विजय प्राप्त करना आवश्यक है। लेकिन डायरेक्ट यदि जरा संध पर आक्रमण कर रहे हैं तो बहुत क्षति होगी। जो जादवों के लड़के थे तो उनकी तो इच्छा थी कि तुरंत आक्रमण किया जाए, अब देर क्या। लेकिन उद्धव जी कहे कि ना, इसमें धन की क्षति होगी, सेना की क्षति होगी, तो यह कार्य ठीक नहीं है। यदि आप का सान्निध्य रहेगा, आप उपस्थित रहेंगे, तो भीम अकेले ही जरासंध को पराजित कर सकते हैं। शर्त था कि आप की उपस्थिति चाहिए, आपके सान्निध्य में। ऐसा उद्धव जी नहीं कहे कि भीम अकेले जरासंध को पराजित कर देंगे, आपके सान्निध्य में भीम जरासंध को पराजित कर देंगे। तो उद्धव जी विचार दिए कि अच्छा यह होगा कि हस्तिनापुर जाना चाहिए और यज्ञ के में सहायता करना चाहिए। और उद्धव जी की बात मान करके भगवान हस्तिनापुर में आ गए। अब हस्तिनापुर में आए और महाराज युधिष्ठिर सभा के बीच में ही प्रस्ताव रखे। भगवान हस्तिनापुर में आए तो वहां कुछ दिन निवास किए, अर्जुन के साथ कैये के कार्य किए, खांडव वन का दाह किए,
कई एक कार्य किए। महाराज युधिष्ठिर प्रस्ताव रखना चाहते थे राजसूय यज्ञ के लिए, लेकिन अनुकूल वातावरण नहीं देख रहे। सुखदेव गोस्वामी कह रहे हैं कि एकदा तो सभा मध्य आश्रितो मुनिभिर्वृत ब्राह्मणे क्षत्रिय वैसे भ्रातृविश्च युधिष्ठिर आचार्य कुल वृद्धेश्च ज्ञाति संबंध बांधवै। एक दिन सभा में सब लोग बैठे थे, भगवान बैठे थे और युधिष्ठिर महाराज अपने भाइयों के साथ थे और बहुत बहुत मुनि वहाँ आ गए थे, ऋषि मुनि आ गए थे, बहुत ब्राह्मण लोग आए थे, क्षत्रिय आए थे, हर ग्रुप के डेलीगेट प्रतिनिधि वहाँ उपस्थित थे और भी जो परिवार के वृद्ध लोग थे, ज्ञानी लोग थे, सब लोग वहाँ उपस्थित थे। तो अब युधिष्ठिर महाराज विचार किए कि आज बहुत उपयुक्त अवसर है, सब लोग जुटे हैं तो इसी समय प्रस्ताव रखना चाहिए। तो सब लोग सुन रहे थे, सभा में बैठे थे और सबके सुनते सुनते महाराज युधिष्ठिर प्रस्ताव रखे कि क्रतु राजे न गोविंद राजसूये न पावनी यक्षे विभूति भी यक्षे विभूतिर भवत तत्संपाद न प्रभो। महाराज युधिष्ठिर प्रस्ताव रखे कि हम राजसूय यज्ञ से आपकी आराधना करना चाहते हैं, आपके जो विभूति हैं, आपके अंश हैं, उनके आराधना करना चाहता हूँ, जो यज्ञों में सबसे श्रेष्ठ है राजसूय यज्ञ, उसके द्वारा आराधना करना चाहते और आप इसका संपादन कीजिए, आप इसको संपादित कर दीजिए, हमारा मनोरथ पूर्ण हो। तो ऐसे राजसूय यज्ञ का प्रस्ताव रखे तो मानो कृष्ण कहे कि इतना बड़ा मनोरथ कैसे कर रहे हो। श्लोक है ना, कृष्ण कह सकते हैं, जानते हो राजसूय यज्ञ जो विश्व विजेता है वो करता है, तो जो विश्व विजेता का मनोरथ है तो वह मनोरथ तुम्हारे मन में कैसे आ रही है। और युधिष्ठिर महाराज कह रहे हैं त्वत्पादुके अविरतम परिजे चरन्ति ध्यायन्त्य भद्रनशने सुचयो गृणन्ति विन्दन्ति ते कमलनाभ भवापवर्गम आशासते यदित आशिष ईश नान्य। अब हारमोनियम की जरूरत नहीं, हम गा नहीं रहे हैं, हमको गाने नहीं आता है। अब युधिष्ठिर महाराज कह रहे त्वत्पादुके, आपके चरण जुगल का, या त्वत्पादुके आपके खड़ाऊं का, पादुका खड़ाऊं को कहते हैं ना, तो त्वत्पादुके अविरतम परिजे चरन्ति, जो आपके खड़ाऊं का परिचर्या कर रहा है, परिचरन्ति उसकी पूजा कर रहा है, मतलब शरीर से पूजा कर रहा है, ध्यायन्ति यह शरीर से न करके मन से केवल ध्यान कर रहा है, अभद्र नसने सुचयो गृणन्ति, और कह रहे हैं कि सारे अमंगल को दूर करने वाला, अभद्र को दूर करने वाला, भगवान के जो खड़ाऊं हैं या चरण कमल हैं उसका अर्चन करना या उसका ध्यान करना सब प्रकार के अंतराय को, बाधा को, भक्ति के बाधा को दूर करने वाला। तो तीन चीज कह रहे हैं कि परिचरन्ति अर्चना कर रहा है, मतलब शरीर से पूजा कर रहा है, या ध्यायन्ति केवल मन से ध्यान कर रहा है, या गृणन्ति वाणी से गुणगान कर रहा है, चाहे शरीर से कर रहा है, मन से कर रहा है या वाणी से कर रहा है। भक्ति रसामृत सिंधु में ये सब विस्तार से चर्चा होती है। और कह रहे बिंदंत ते कमलनाभ भवापवर्गम,
वह भाव से अपवर्ग जन्म मृत्यु से मुक्ति पा जाता है, मोक्ष को पा जाता है। और आशा सत्य यदि इस आशीष और यदि उसके मन में कोई संसारी कामना है, कुछ मनोरथ है, तो वह भी पूर्ण हो जाता है। और न अन्य जो आपके चरण कमल की आराधना नहीं कर रहे तो उनको यह प्राप्त नहीं होता है। और मानो ये प्रश्न खड़ा हो जाए कि जो दिग्विजयी हैं, सारे राजाओं को विजय प्राप्त कर लिए, वे राजसूय यज्ञ कर सकते हैं, तो इतना बड़ा मनोरथ आपके मन में कैसे आ रहा है? और युधिष्ठिर महाराज कह रहे हैं कि अरे जो आपके खड़ाओं की आराधना करता है और उसका भी मनोरथ पूर्ण हो जाता है, फिर आपके चरणों की जो आराधना करे उसके विषय में क्या कहना। और आराधना चाहे वो शरीर से कर रहा है या मन से कर रहा है या वचन से कर रहा है, उसके सारे मनोरथ पूर्ण हो जाते हैं, दूसरे के मनोरथ पूर्ण नहीं होते। और इसलिए हम साहस कर रहे हैं, हम तो आपके भक्त हैं और इसलिए हम साहस कर रहे हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं कि जो भगवान के चरणों की आराधना करता है शरीर के स्तर से, मन के स्तर से या वाणी के स्तर से, तो उसका स्वाभाविक फल है कि मोक्ष प्राप्त करता है। लेकिन आशा सत्य यदि कुछ आशा रख रहा है, इच्छा रख रहा है, तो उस इच्छा के भी पूर्ति हो जाती है। और जो लोग आपकी आराधना नहीं करते हैं उनके इच्छा की पूर्ति नहीं होगी, उनको मोक्ष की भी प्राप्ति नहीं होगी और संसारिक इच्छा की भी पूर्ति नहीं होगी। चाहे हम पारमार्थिक सफलता चाह रहे हैं या सांसारिक सफलता चाह रहे हैं, भगवान का आश्रय आवश्यक है। बिना भगवान के आश्रय के हम किसी प्रकार की सफलता नहीं प्राप्त कर सकते। प्रकट इस बात को आप देख सकते हैं कि भगवान के आश्रय का कितना अंतर हो जाता है। आप समुद्र मंथन की कथा जानते हैं, एक बार की बात है, दुर्वासा जी भगवान के दर्शन के लिए गए, वैकुंठ में गए, भगवान का दर्शन किए और भगवान के जो पार्षद थे, पुजारी थे, दुर्वासा जी का भी सम्मान किए। पुजारी लोग प्रायः प्रायः माला पहना करके सम्मान करते हैं, चरण तुलसी दे करके सम्मान करते हैं। और भगवान के जो भक्त थे, परिकर थे, तो दुर्वासा जी को प्रसाद माला दिए। दुर्वासा जी माला लेकर के आ रहे थे, तब तक रास्ते में देखे कि इंद्र ऐरावत पर बैठ करके आ रहे हैं। इंद्र गणमान्य व्यक्ति हैं, वे संसार के बड़े पद पर हैं, संसार के नियामक हैं, और उनका सम्मान करने के लिए दुर्वासा जी प्रसाद माला को इंद्र को दिए। अब इंद्र के मन में विचार आया कि हम यह बासी माला पहनेंगे, और वे खुद न माला पहन करके ऐरावत के मस्तक पर, उसके कुंभ पर डाल दिए। अब ऐरावत सूंड से पकड़ा माला को और अपने पैर के नीचे दबा दिया, कुचल दिया। अब इसको देख करके दुर्वासा जी को बड़ा दुख हुआ कि माला का अपमान कर रहा है, प्रसाद का अपमान कर रहा है। अब उनको विलंब नहीं लगा, तुरंत साप दे दिया, निःसृष्को भव, तुम्हारा ऐश्वर्य खत्म हो जाए। और दुर्वासा जी के वचन का प्रभाव आया, देवताओं की शक्ति समाप्त हो गई, विगत प्रभान, उनका सब तेज समाप्त हो गया, बड़ी दुर्दशा हो गई।
उनकी यह स्थिति हो गई कि अब कोई यज्ञ ही नहीं कर रहा था। यह एक अर्थ किया गया है कि वे अपने साप को दूर करने के लिए कुछ यज्ञ किए, लेकिन उसका कुछ रिजल्ट नहीं आया। जो सिद्धांत हो, वे देवता लोग आपस में बार बार विचार करने लगे कि इस स्थिति में हम लोगों को क्या करना चाहिए, कैसे हमारा वैभव वापस आएगा। बार बार मीटिंग कर रहे थे लेकिन कोई निर्णय नहीं निकाल पाए। वे ब्रह्मा जी के पास गए, ब्रह्मा जी देखे उनकी दशा, ये तो एकदम फीका हो गए, तेज खत्म हो गया, बड़ी दया आ गई और उनको ले करके भगवान के पास गए। अदृष्ट स्वरूपाय श्रुत पूर्वाय, यद्यपि भगवान का दर्शन नहीं किए थे लेकिन भगवान के विषय में सुने थे, तो स्तुति करने लगे। स्तुति का प्रभाव हुआ कि भगवान प्रकट हो गए, लेकिन भगवान का इतना तेज था कि देवताओं का आंख चौंच दिया गया, वे देख नहीं पाए। और फिर ब्रह्मा जी स्तुति करने लगे और फिर भगवान उनको बतलाए, सब देवताओं को बतलाए कि तुम लोग जब अमृत का पान करोगे तो तुम्हारा वैभव वापस आ जाएगा। तो तुम लोग इसके लिए अपने शत्रु पक्ष से भी संधि करो। भी शत्रु पक्ष से कैसे संधि करे, और भगवान कह किया जाता है सती कार्यार्थ गौरव है और यो पिसंधेया। जब बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, बहुत बड़ा उपक्रम है, तो विरोधी पक्ष से भी संधि किया जाता है। और तुम लोग सदा सर्वदा के लिए नहीं, जब तक अमृत निकल नहीं जाता है तब तक उनसे संधि करो। भगवान ने एक उदाहरण दिए कि जैसे कोई चूहा है और सर पिटारी में बंद हो गए तो दोनों संधि कर लेते हैं, सांप संधि कर लेता है। पिटारी में चूहा भी बंद है और सांप भी, तो सांप प्रस्ताव रखा है कि मूस भाई थोड़ा काट दीजिए आप, यदि छेद कर देंगे इस पिटारी में तो आप भी निकल जाएंगे, हम भी निकल जाएंगे, दोनों का काम हो जाएगा। तो चूहा कहा कि ठीक है, तो बहुत मोटा लकड़ी नहीं है तो काट दूंगा, तो वो अपने दांत से काट दिया। तब सांप क्या कहता है कि देखिए पहले हम निकल करके देख लें कि साइज हमारे निकलने भर है कि नहीं, हम निकल जाते हैं आपके लिए भी तो कम भी रहेगा तो फिर से काट करके अपने साइज का बना लेंगे, पल हम निकल जाते हैं। और निकल गया तो निकलते ही अब बस मुंह फाड़ करके वहीं लगा दिया कि जो चूहा निकलेंगे मुंह में ले लेगा। और भगवान कहे कि इसी सिद्धांत का अवलंबन करना चाहिए, हम सदा सर्वदा के लिए संधि की बात नहीं कर रहे हैं, जब तक अमृत निकल नहीं जाता है तब तक तुम लोग संधि कर लो। अब भगवान कह रहे हैं, गए इंद्र बलि महाराज के पास, और बलि महाराज के पास गए, और बलि महाराज के जो अनुयायी थे वे देखे कि दुश्मन आ रहे हैं, वे तुरंत हथियार उठा लिए। लेकिन बलि महाराज विद्वान, उस कब संधि की स्थिति है, कब युद्ध करना चाहिए उसको जानते हैं, अपने अनुयायियों को मना किए। क्योंकि असंयतान, ये जो देवता लोग गए थे तो कोई हथियार लेकर के नहीं गए थे, तो बलि महाराज तो समझ गए कि हथियार लेकर के नहीं आए हैं, हथियार नहीं उठाए तो ये तो लड़ाई करने की स्थिति नहीं है। लेकिन जो बलि महाराज के अनुयायी थे तो उनको देखते ही अपना हथियार उठा लिए, बलि महाराज उनको मना किए। और इंद्र प्रस्ताव रखे, क्षीर समुद्र में औषधि डाल करके और हम लोग समुद्र मंथन करें, अमृत का हम लोग पान करेंगे। और जब प्रस्ताव रखे तो बलि महाराज उसको स्वीकार कर लिए। और बलि महाराज के जो बड़े बड़े नायक थे, सेनापति थे, वे भी स्वीकार कर लिए।
वही प्रश्न है कि देवताओं के प्रस्ताव को असुर क्यों स्वीकार किए? और असुर इसलिए नहीं स्वीकार कर लिए कि हम लोग बांट बांट करके पी लेंगे। असुरों के मन में था कि अरे देवताओं की शक्ति तो हम लोग जानते ही है ना, वो अमृत निकलेगा और इनको दबा करके झट से हम लोग ले लेंगे। तो जो बलि महाराज के सेनापति हैं वे लोग समर्थन इसलिए किए, स्वीकार इसलिए कर लिए कि देवताओं की शक्ति कितनी है, इनको खटाएंगे अमृत निकलेगा ले लेंगे, ये तो बिल्कुल दुर्बल है। अब अमृत का प्रस्ताव पारित हो गया मंथन का, वे लोग प्रयास करने लगे और प्रयास किए, बहुत बहुत परिश्रम किए, पहाड़ उखा करके लाए और बहुत शक्ति लगा करके मंथन किए, अमृत निकला। लेकिन जो ही अमृत लेकर के धन्वंतरी भगवान आए तो तरसा अहरत, दैत्य लोग अपने हाथ में कर लिए, उसको छीन करके भागने लगे। फिर दैत्यों में ही झगड़ा होने लगा कि मैं पहले पीऊंगा, मैं पहले पीऊंगा। भगवान मोहिनी रूप से प्रकट हुए, अब भगवान के रूप को देख करके, मोहिनी के रूप को देख करके तो दैत्य लोग उधर लुप्त हो गए। अब किसी तरह इनसे कनेक्शन जुट जाए उसके फेरे में पड़े। अब क्या साधन हो सकता है? वो कहे कि बंटवारा कर दीजिए, हम लोगों का पंचायत कर लीजिए, हम लोगों को झगड़ा हो रहा है। मोहिनी तो मना कर रही थी कि अरे आप लोग बड़े खानदान के व्यक्ति हैं, एक रास्ता चलती हुई स्त्री पर कैसे विश्वास कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है। और हमको तो कोई अनुभव नहीं है, हम कोई पंचायत नहीं किए हैं, हम कोई बंटवारा का केस नहीं देखे, हमसे गलती हो सकती है। वो दैत्य कहने लगे गलती करो सही करो, तुमको ही करना है। और भगवान अपने हाथ में ले लिए अमृत, कहे कि सब लोग स्नान करके आइए, अलग अलग पंक्ति में बैठ जाइए। और दैत्यों की अलग पंक्ति बनी और देवताओं की अलग, और भगवान देवताओं को अमृत पिलाने लगे। दैत्य देख रहे थे कि पिला रहे हैं देवताओं को, तो अपने ढंग से व्याख्या कर रहे हैं कि अच्छा तो अभी तो ऊपर का जो पतला पतला माल है वो दे रहे हैं और गाढ़ा तो हम लोगों को मिलेगा। क्योंकि भगवान कुछ ऐसा व्यवहार कर रहे थे, देवताओं को अमृत पिला रहे थे और देख रहे थे दैत्यों के तरफ, बीच बीच में उधर दृष्टि डालते थे और कभी कभी उधर घूम भी जाते थे। अब उधर जाते थे केवल साड़ी का हवा लग गया उसी से अपने को कृतार्थ मान, और साड़ी का टच हो जाने पर तो अपने को सफल मान। अब भगवान का ऐसा व्यवहार था कि उनको लग रहा था कि प्रेम तो हम ही लोगों से कर रही है तो लाएगी, अभी तो ऊपर वाला जो पंचोचर माल है वो दे रही है। लेकिन कुछ देर के बाद तो उनका अब विश्वास खत्म होने लगा, लेकिन फिर भी चुप थे, झगड़ा नहीं कर रहे थे। सुखदेव गोस्वामी कई एक कारण दिए। हाँ, उसमें एक कारण था कि एक बार वो संविदा कर चुके थे कि गलती करो सही करो तुमको करना, इसलिए चुप थे। और दूसरी बात थी स्त्री विवाद जुगुप्सया, असुर हैं लेकिन इतना ध्यान रख रहे हैं कि स्त्री से झगड़ा करेंगे शिकायत हमारी होगी। और सबसे बड़ा कारण था प्रणयापाय कातरा, उनको भय था कि अमृत भले चला जाए, जो हम लोगों का अफेयर चालू है या न ब्रेक हो, अमृत चले जाए चले जाए, कम से कम फोन ब्लैक लिस्ट में ना डाले कई एक कारण है अब देवताओं को अमृत पिला दिए, दैत्यों को नहीं मिला। सुखदेव गोस्वामी इस घटना पर टिप्पणी दे रहे हैं कि एवं सुरासुर गणा समदेश काल हेत्वर्थ कर्म मतयोपि फले विकल्प। अब इस घटना पर विचार कीजिए, समुद्र मंथन कितना विशाल उपक्रम है,
दो पक्ष लगा एवं सुरासुर गणा, देवता है असुर है, सम देश काल, वो परिश्रम कर रहे हैं, स्थान एक है, अलग अलग स्थान पर नहीं परिश्रम किए, समय एक है, दोनों का उद्देश्य एक है, दोनों का संसाधन एक है, अलग अलग कुछ नहीं है, लेकिन फल में बहुत भारी अंतर। क्यों? यत्पाद पंकज रज श्रेणान दैत्य, देवता लोग अमृत पान किए उसके पीछे कारण है कि भगवान के चरण के आश्रित थे और दैत्य लोग आश्रित नहीं थे। और फल प्राप्ति में, सफलता प्राप्ति में भगवान का आश्रय बहुत भारी कारक है, बहुत महत्वपूर्ण कारक है। समुद्र मंथन इतना बड़ा उपक्रम है, देवता लोग भगवान का आश्रय लिए तो अमृत का पान किए, और दैत्य भगवान का आश्रय नहीं लिए तो उनको यह नहीं मिला। तो इसी सिद्धांत को युधिष्ठिर महाराज यहाँ दे रहे हैं। तत्पादुके अविरतम परिजे चरन्ति, ध्यायन्त भद्र नसने सुचयो गृणन्ति, बिंदन्ति ते कमल नाभ भवाप वर्गम आशा सते यदित आशीष ईशनान्य। यानी कि जो आपके चरण जुगल का या आपके खड़ाऊं का जो अर्चना करता है, ध्यान करता है, कीर्तन करता है, तो मोक्ष को प्राप्त करता है। और यदि उसके मन में इच्छा है तो सांसारिक सफलता भी प्राप्त करता है, अपने मनोरथ को प्राप्त करता है, दूसरे लोग नहीं प्राप्त कर सकते। और युधिष्ठिर महाराज, तो कोई कह सकता है कि क्यों इतना बड़ा आप आयोजन कर रहे हैं? युधिष्ठिर महाराज सिद्धांत दे रहे हैं कि हम संसार को दिखाना चाहते हैं कि जो आपके भक्त हैं उनकी क्या स्थिति है, और जो आपके भक्ति नहीं करते हैं उनकी क्या स्थिति है। हम भक्तों के महिमा को स्थापित करने के लिए ये कर रहे हैं। कोई कोई प्रश्न करता है कि राजसूय यज्ञ की आवश्यकता क्या थी, इतना बड़ा ये कर्मकांड करने की क्या जरूरत। सिद्धांत दिया गया, उद्धव जी इस विषय बोले हैं, कह रहे जिनका कीर्तन करने से व्यक्ति तर जाता है और उसी व्यक्ति के दर्शन का अवसर मिलेगा। राजसूय यज्ञ में आप आएंगे और आपको देखने के लिए पूरे संसार से लोग आएंगे, देवता लोग आएंगे, सबका मंगल हो जाएगा। तो बहुत बड़ा प्रीचिंग प्रोग्राम है, बड़ा आयोजन है, डायरेक्ट भगवान के दर्शन का अवसर है। और भक्ति के सिद्धांत को समझना चाहिए कि भक्ति के 64 अंग हैं और उसमें एक अंग है उत्सव दर्शन। कोई उत्सव चल रहा है और किसी भाव से व्यक्ति केवल दर्शन कर लिया तो उसकी एक साधना हो जाती, और इसी से उत्सव का बहुत भारी महिमा है। एक बार रथ यात्रा के क्रम में हम लोग अपने गुरु महाराज के पास गए, थोड़ा सा अड़चन नामहट फील कर रहा था। राधा श्याम सुंदर जी उस समय डायरेक्टर थे, और हम लोग जिस दिन जगन्नाथ जी का यात्रा वापिस होता है उस दिन रथ यात्रा का आयोजन किए थे। लोग बहुत कोस रहे थे कि उल्टा रथ यात्रा कर रहे हैं। अब राधा श्याम सुंदर जी के सामने समस्या आ रही थी, वो हमसे कहे कि चलिए गुरु महाराज के पास चलते हैं, वे क्या कह रहे हैं। वो जा करके अपनी बात कहे तो महाराज कहे कि उत्सव करना चाहिए, और उसमें एक बात कहे कि उत्सव भक्ति की जननी है। यह बहुत महत्वपूर्ण बात, उत्सव करने से जो लोग उसमें भाग लेते हैं वे भक्त हो जाते हैं, क्योंकि भक्ति का यही सिद्धांत है कि भक्ति से भक्ति की वृद्धि होती है। वो आयोजन कर रहे हैं, भक्त लोग वहाँ जुट रहे हैं, श्रवण कीर्तन स्वाभाविक है, कीर्तन होगा, भगवान उपस्थित हो रहे हैं, भगवान का लोग दर्शन करेंगे, तो भक्ति का बहुत बड़ा अवसर है।
महाराज युधिष्ठिर दिखाना चाहते थे कि भक्तों का पोजीशन ऊपर होता है। महाराज युधिष्ठिर का भी बड़ा परिवार था और वहां भी कभी कभी विवाद चलता था, शिव जी श्रेष्ठ हैं कि विष्णु श्रेष्ठ हैं, और महाराज युधिष्ठिर दिखाना चाहते थे कि विष्णु का स्थान सबसे ऊपर है। और इसलिए वे प्रस्ताव रखे और अब भगवान से कह रहे हैं कि आप इसमें सहयोग कीजिए, आप इसका संपादन कीजिए। भगवान कहने लगे कि इसमें क्या करना है, तुम्हारी इच्छा है प्रारंभ करो, यज्ञ पूरा करो। अब भगवान समर्थन कर रहे हैं तो युधिष्ठिर महाराज कह सकते हैं कि आखिर दिग्विजय करना पड़ेगा, बड़े बड़े राजा हैं। और भगवान कहे कि अरे तुम अपने भाइयों पर विश्वास करो, वे तुम्हारे जो भी भाई हैं तो वे लोकपालों के अंश हैं, लोकपाल के अंश हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि तुम लोग हमको अपने अधीन कर लिए, हमको जीत लिए हो। और भगवान कह रहे हैं कि जिसका मन, जिसके इंद्रियां नियंत्रित नहीं हैं तो वह कभी हमको नहीं जीत सकता। तो सबसे बड़ी बात यह है कि तुम लोग हमको जीत लिए हो अपने संयमित जीवन से, अपने अनुशासित जीवन से, अपने भक्ति से हमको जीत लिए। मानो फिर भी महाराज युधिष्ठिर के मन में आ सकता है अरे दिग्विजय करना है, जरा संद है। और कह रहे हैं भगवान अरे तुम्हारे भाई तो लोकपालों के अंश हैं। स्थिति यह है कि इस संसार में हमारे भक्त को कोई भी पराभूत नहीं कर सकता, कोई पराजित नहीं कर सकता, और किसी भी दृष्टि से। 11 नंबर का श्लोक है ना, थोड़ा न कश्चिन मत परम लोके तेजसा जससा श्रिया विभूति भीरवा अभिभवे देवोपि किमु पार्थिव। भगवान कह रहे हैं कि जो हमारा अकिंचन भक्त है, जिसके पास कोई संसाधन नहीं है, उस भक्त को भी किसी भी दृष्टि से, चाहे तेज के दृष्टि, प्रभाव के दृष्टि से, जस के दृष्टि से, या धन के दृष्टि से, या और भी संसाधन के दृष्टि से, कोई देवता भी उसको पराभूत नहीं कर सकता, फिर आदमी की बात तो दूर है। बहुत आश्वासनजनक, आश्वासन परक बात भगवान बोले। भगवान का आश्रित है वो किसी दृष्टि से, धन के दृष्टि से, या हाथी घोड़ा के दृष्टि से, या जस के दृष्टि से, या प्रभाव के दृष्टि से, देवता भी उसको पराभूत नहीं कर सकते, फिर आदमी की बात तो दूर है। वो ऐसे जब भगवान समर्थन किए, उत्साह दिए, युधिष्ठिर महाराज अपने भाइयों को भेज दिए, सब धन इकट्ठा करके लाए। अब जरासंध पर विजय प्राप्त करना एक कठिन कार्य था, लेकिन जैसा उद्धव जी निर्देश दिए थे, भगवान को बतलाए थे, और भगवान हो बहु युधिष्ठिर महाराज को सुनाए, उद्धव ऐसा कहा है, इसी विधि को अपनाना होगा। युधिष्ठिर महाराज से ज्ञापन दे करके जरासंध के विजय के लिए भगवान भीम और अर्जुन को लेकर के गए, ब्राह्मण का वेश धारण करके। उद्धव जी तो कहे थे कि जरासंध को पराजित भीम कर देंगे द्वंद्व युद्ध में, कुश्ती में, आपके सानिध्य में। अब एक प्रश्न है कि दो आदमी की तो आवश्यकता थी, भीम को लड़ना था और भगवान का सानिध्य आवश्यक था, तो अर्जुन को क्यों लिए भगवान, भीम के साथ जाना चाहिए। तो इसका उत्तर दिया गया है, हे भगवान के मन में आ रहा है कि कदाचित कुछ खतरा आया तो अर्जुन ही रक्षा करेगा ना,
तो जरासंध पर विजय प्राप्त करने के लिए तो भीम को लिए, लेकिन अपनी रक्षा के लिए अर्जुन को ले लिए, या भीम और अपनी रक्षा के लिए अर्जुन को ले लिए। तो अर्जुन रहेगा तो हम लोग सुरक्षित रहेंगे। और ये तीनों लोग गए, ब्राह्मण के वेश में गए, दान बेला में गए। अभी आप चर्चा सुने के कुछ लोग रोज दान देते, जरासंध भी रोज दान देता था। उसके रूटीन में एक टाइम था कि उस समय बैठता था, जो व्यक्ति खास करके ब्राह्मण कुछ मांगने आता था उसको देता था। तो दान बेला में भगवान अर्जुन और भीम को लेकर के गए, सब ब्राह्मण के वेश में थे। कहे कि हम लोग दान के लिए आए, हमारे इच्छा को पूर्ण कीजिए। जरासंध कहा ठीक है, लेकिन जरासंध विचार कर रहा है कि ब्राह्मण तो नहीं लग रहे हैं, जैसे उनके अंगूठे पर घाटा है और उसको देखने से, इनके तेज को देखने से, शरीर के बनावट को देखने से तो स्पष्ट है कि ब्राह्मण तो नहीं है। लेकिन वे विचार करने लगा कि इससे क्या हुआ, बलि महाराज के यज्ञ में तो भगवान गए थे ब्राह्मण का वेश धारण करके, और बलि महाराज को रोका जा रहा था, उनके गुरु जी रोक रहे थे, सब चीज बतला दिए, लेकिन फिर भी बलि महाराज दान दिए। ते ब्राह्मण के वेश में आए हैं तो भयभीत है ना, तो भले ही हमारे शरीर को ये मांगे, मैं दान करूंगा। वो तो कहे कि ठीक है मांगिए। और भगवान कहे कि हम लोग युद्ध के इच्छुक हैं, युद्ध का दान मांग रहे हैं, हम लोग अनाज मांगने नहीं आए हैं, हमको युद्ध चाहिए। जरासंध कहा कि ठीक है, लेकिन तुम के साथ 17 बार भागे हो ना, हमारा इज्जत क्या रह जाएगा, तेरे साथ लड़ूंगा। और ये अर्जुन, इसका कोमल शरीर है, ये भी हमारे जोड़ का नहीं है, भीम के साथ लड़ेंगे। और भीम के साथ अबे लड़ाई किया, गदा दिया और लड़ाई किया, एकल युद्ध हुआ, और उसमें भगवान के सानिध्य से भीम को सफलता मिली। अब राजसूय यज्ञ का संपादन हो गया खूब अच्छा से, उत्तम कल्प कहे, बहुत अच्छा से संपादन हुआ। अब शिशुपाल का भगवान वध किए, कुछ दिन वहां रहे, इसके बाद द्वारका के लिए प्रस्थान किए। और उस समय द्वारका पर साल्व आक्रमण किया था। साल्व के विषय में जानना चाहिए कि जब रुक्मिणी के विवाह का अवसर था तो शिशुपाल तो पूरा तैयारी के साथ गया था, दुल्हन हमको ले आना है, और बरात गए थे तो साल्व भी बरात में गया था। और कृष्ण जब रुक्मिणी का अपहरण करके ला दिए तो साल्व को बड़ा दुख हुआ, और उसी समय वो संकल्प किया कि हमें जादवों का नाश करना है। और जादवों के नाश करने के लिए शिव जी की आराधना करने लगा। शिव जी की आराधना कर रहा था, वैसे तो शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, लेकिन अब वे भी थोड़ा विचार कर रहे थे कि अच्छा काम के लिए तो नहीं आराधना कर रहा है, लेकिन बड़ा कठिन तपस्या कर रहा था। एक मुट्ठी राख केवल घोर करके पी लेता था, आटा नहीं राख, केवल एक मुट्ठी राख पी करके तपस्या कर रहा था। 1 साल तपस्या किया। अब 1 साल तपस्या किया तो शिव जी प्रसन्न हो गए, कहे कि ठीक है जो मांगो। तो ये एक विमान मांगा, ऐसा हमको विमान चाहिए कि जो जिसको कोई काट छांट न कर सके, कोई वो अजय विमान होना चाहिए, कोई उसको पराजित न करे। शिव जी कहे कि ठीक है, और मैं दानव लोहे का विमान बना दिया। वो विमान ऐसा था कि कहीं पता नहीं चलता था किधर जा रहा है। वर्णन किया गया है कि जैसे ये बच्चे आग को रस्सी में बांध करके घुमाते हैं, अलात चक्र बन जाता है, तो आग का पता नहीं चलता है कि कहाँ है।
तो वैसे विमान कहां से आ रहा है, किधर जा रहा है, तमोमय, वो कुछ पता नहीं चलता था, एकदम अंधकार से युक्त था और उस पर बहुत बहुत सुविधाएं थी। अब शिशुपाल के बौद्ध की बात सुन करके, या जैसे पहले ही उसके पराजय से बराती बन करके गया था, उसी समय से क्रोध था, तो द्वारका पर आक्रमण कर दिया। उस समय भगवान हस्तिनापुर में थे, प्रद्युम्न जी अपनी सेना लेकर के साल्व के साथ लड़ाई कर रहे थे, लेकिन साल्व बहुत शक्तिशाली था। साल्व की बात तो दूर है, उसका जो सेनापति था उसका नाम था द्युमान। अब वो गदा मारा, इतना जोर से मारा कि प्रद्युम्न जी मूर्छित हो गए। अब इतना मूर्छित हो गए, गाढ़ मूर्छा में, लग रहा था कि मृत्यु हो जाएगी। तो दारू का पुत्र था सारथी, वो उनको ले करके युद्ध भूमि से बाहर आ गया। कुछ देर के बाद प्रद्युम्न जी की मूर्छा खत्म हुई, विचेतना में आए, तो सारथी को बहुत कोसने लगे, तुम रण भूमि से हटा लाया, ये तो बड़ा अपमानजनक हुआ, कि हमारा क्या इज्जत रह जाएगा। कई एक बात कह रहा है कि हमारी जो भाभियां हैं तो कहेंगे कि क्या हुआ, कहीं भाग गए, तो बहुत गलती किए हो, अभी युद्ध भूमि में ले चलो। वो सारथी कहने लगा कि जो सारथी का कर्तव्य होता है उसी के अनुसार हम किए हैं। सारथी का कर्तव्य है कि रथी के जान की रक्षा करे, तो हम कोई गलती नहीं किए हैं, कह रहे हैं तो फिर मैं ले करके चलता हूँ। उधर ले करके गए तो फिर प्रद्युम्न जी युद्ध कर रहे थे, उसी समय भगवान लौट करके आए, वो द्वारका पर आक्रमण किया था। कृष्ण बलराम भी युद्ध के लिए तैयार हो गए, लेकिन साल्व बहुत बहुत माया रच देता था। भगवान तो उसके सैनिकों का वध करने लगे, लेकिन माया रच दिया। एक दूत आया और कृष्ण से कहने लगा कि हमको वसुदेव जी भेजे हैं, साल्व उनको बंदी बना लिया, किसी तरह उनके प्राण की रक्षा कीजिए। वसुदेव भगवान विचार करने लगे कि बलराम जी के रहते रहते अब कोई बंदी बना ले, वसुदेव जी को ऐसा लग नहीं रहा, लेकिन अब खबर सुन करके वे भी उदास हो गए थे। और तब तक प्रकट देखे कि वसुदेव जी को कोई बंदी बना करके और ले जा रहा है, भगवान को बड़ा क्रोध आया, वे गदा चलाना चाहते थे, तब तक वो सब दृश्य खत्म हो गया। और फिर वो आकाश से हथियार गिरने लगे उस विमान से, वो नगर जैसा था, भगवान बाण चलाए, विमान टूट टूट करके समुद्र में गिरने लगा। और अब गिर रहा था, गदा चलाए थे, गदा पकड़ करके, गदा ले करके, और साल्व विमान से कूद गया, वो विमान से, विमान के नष्ट होने के पहले विमान से कूद गया। वो पैराशूटिंग कर रहा है जो, तब तक भगवान वो मारे उसको, उसका हाथ भी कट गया। फिर वो लड़ाई कर रहा था, वो अंततः भगवान चक्र से मारे और उसका सिर कट गया, वो साल्व का वध किए। और इस तरह से हम लोग क्रम देखे तो राजसूय यज्ञ के बाद साल्व का वध किए। और एक आचार्य के अनुसार एकदा का अर्थ कर रहे हैं कि साल्व के वध के बाद ये कुरुक्षेत्र का मेला है, कुरुक्षेत्र की यात्रा है। लेकिन अब इस पर कुछ आपत्ति भी है, जैसे राजाओं का वर्णन किया गया है, गंधारी है, उसके पुत्र हैं, धृतराष्ट्र हैं, और भी कई एक राजा है, दमघोष खुद है, और वे लोग साथ में जा रहे हैं। और एक प्रश्न खड़ा हो जाता है कि इनमें मैत्री कैसे रह गई। राजसूय यज्ञ के तुरंत बाद, राजसूय यज्ञ के अंत में ही, अवभृत स्नान के टाइम पर
दुर्योधन अपना अपमान महसूस किया और उसके मन में द्वेष जग गया। और दुर्योधन के साथ कुरुक्षेत्र की यात्रा में पांडवों का यह तो फिट नहीं बैठता है। जो विरोधी बन गए थे वे भी साथ में है, यह फिट नहीं बैठता है। इसके बाद भी और भी तर्क है कि राजसूय यज्ञ के बाद तो जिव ही वैमनस्य हुआ तो दुर्योधन जुआ का प्रस्ताव रखा और फिर जुआ में पराजित हुए पांडव लोग वन में चले गए, तो यह ठीक नहीं लगता है कि उनको उपस्थिति उस समय हो। लेकिन जो हो, अब ये जो सिद्धांत दे रहे हैं कि जो विरोधी पक्ष है वो भी साथ में है, और इसके सपोर्ट में एक बात कही गई कि तीर्थ का प्रभाव है। कुरुक्षेत्र की इतनी महिमा है कि तीर्थ के प्रभाव से, स्थान के प्रभाव से वैमनस्य दूर हो गया था। हो सकता है कि दुर्योधन और उसके जो साथ थे तो विरोधी भाव में आ गए थे, लेकिन उस स्थान पर जाने पर वो विरोधी भाव समाप्त हो गया। और इसका सपोर्ट भी भगवद गीता से मिलता है। अब भगवद गीता प्रारंभ करते हैं तो प्रथम श्लोक है, क्या श्लोक है? धर्म क्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युत्सव मामका पांडवाश्चैव किम कुर्वत संजय। हे संजय, किम अकुर्वत, क्या किए? कौन? माम का पांडवाश्चैव, हमारे पुत्र और पांडव क्या किए? और पांडवों का या अपने पुत्रों का परिचय के क्या दे रहा है? धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र समवेता युत्सव, युत्सव का अर्थ है कि युद्ध के इच्छुक। अरे भाई, युद्ध के इच्छुक हैं और इकट्ठा हुए हैं तो युद्ध करेंगे। प्रश्न क्यों कर रहे हो कि क्या किए? जब युद्ध के इच्छा के लिए एकत्र, समवेता युत्सव, युत्सु मतलब युद्ध के इच्छुक, बहुवचन में सब युद्ध के इच्छुक ही थे और वे जुटे हैं, तब ये प्रश्न कहाँ बनता है कि किम अकुर्वत, क्या किए? लेकिन धृतराष्ट्र डिप्लोमेटिक वे में पूछ रहे हैं, कूटनीति में पूछ रहे हैं। बाह भीतर से तो बहुत भयभीत है कि कहीं युद्ध टला तो हमारे पुत्रों का कंटक बने रह जाएंगे पांडव। और उसको भय था कि युद्ध धर्म क्षेत्र में रखा गया है तो क्षेत्र के प्रभाव से तो हमारे पुत्र तो बाहर हो जाएंगे, पराजित हो सकते हैं। लेकिन बाहर से उसका आशय किम कुर्वत, अरे युद्ध के इच्छुक इच्छा से गए थे, लेकिन क्या ऐसा हुआ कि धर्म के प्रभाव, क्षेत्र के प्रभाव से युद्ध रुक गया हो? बाहरी उसका आशय है कि पांडव के पुत्र तो स्वाभाविक धार्मिक है, हमारे पुत्र अधार्मिक हैं, तो क्या ऐसा हुआ कि धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र के प्रभाव से उनके मन में भी परिवर्तन हो गया और युद्ध की घोषणा खत्म हुई, क्या युद्ध रुका? ऊपर से यही प्रश्न है किम कुर्वत, क्या किए? मतलब युद्ध रुका कि नहीं? अरे युद्ध कैसे रुक जाएगा जब युत्सव है? तो कहें कि धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र समवेता, वो धर्म क्षेत्र में कुरुक्षेत्र में इकट्ठा हुए थे, तो क्या ऐसा हुआ कि धर्म क्षेत्र के प्रभाव से हमारे पुत्रों का मन बदल गया हो? वो बाहर से यही प्रश्न कर रहे हैं। हम यह कह रहे हैं कि क्षेत्र का प्रभाव होता है। वो एक सिद्धांत दिया गया है कि यद्यपि दुर्योधन इत्यादि में वैमनस्य उभर गया था, लेकिन क्षेत्र के प्रभाव से वहां सब शिथिल हो गया था, सब एक साथ इकट्ठा हुए। और जो सिद्धांत ग्रहण कीजिए, सिद्धांत दो दिया गया और कह रहे हैं कि एकदा, एक समय की बात है। अब राजसूय यज्ञ के बाद की बात है, पहले की बात है, इस पर
अलग अलग विचार है, दोनों पक्ष अपना अपना विचार दिया है। तो कह रहे हैं कि एकदा नहीं, ओम व्यासी अथैकदा द्वारवत्या बसतो राम कृष्ण सूर्यो परागा सुमहान आसित कल्प क्षय था सर्वग्रास ग्रहण था तम ज्ञात्वा मनुजा राजन पुरस्ता देव सर्वतः समंत पंचकम क्षेत्रम ययो श्रेयो विधित सया। कह रहे हैं कि पुरस्ताद एव ज्ञात्वा सूर्य ग्रहण लगता है तो ज्योतिष लोग पहले से गणना करके बतला देते और उस समय भी पहले से घोषित हो गया कि इस तारीख को इस अमावस्या को ग्रहण लगने वाला है। तो समंत पंचकम क्षेत्रम ययु श्रेयो विधित सया, तो सब लोग पुण्य के उपार्जन के लिए अपना मंगल विधान करने के लिए समंत पंचक क्षेत्र में गए, कुरुक्षेत्र में गए। समंत पंचक, पंचक पांच कुंडों का समाहार, पांच कुंड है तो उसको कहा जाता है पंचक, पांच कुंड का ग्रुप उसको पंचक। लेकिन वे कुंड जहाँ के नजदीक ही हैं, जिस स्थान से कुंड बहुत नजदीक हैं तो उसको समंत पंचक कहा जाता। कई एक ढंग से व्याख्या की गई है, हमको सबसे अच्छा ये लग रहा है समंत मतलब नजदीक, और नजदीक में एक कुंड है तो उस स्थान को समंत पंचक कहा जाता है। यहाँ पांच कुंड स्थित है, 48 कोस के एरिया को, 48 कोस के भूमि को समंत पंचक कहते हैं। और कह रहे हैं कि समंत पंचकम क्षेत्रम ययु श्रेयो विधित सया, अपने कल्याण साधन के लिए समंत पंचक क्षेत्र में गए, कुरुक्षेत्र में गए। क्योंकि ये स्थापित बात है कि सूर्य ग्रहण के अवसर पर सबसे पुण्य की प्राप्ति होती है कुरुक्षेत्र में, समंत पंचक में। अब समंत पंचक का परिचय दे रहे हैं कि निक्षत्रिया महिम कुरुवन राम शस्त्र भितांबर नृपाणाम रुधिरौघेण यत्र चक्रे महाहृदान। कह रहे हैं कि निक्षत्रिया महिम कुरुवन, जब क्षत्रिय हीन कर रहे थे पृथ्वी को, राम शस्त्र भृतांबर शस्त्रधारियों में जो सबसे श्रेष्ठ है राम परशुराम, वे पूरे भूमि को पूरे पृथ्वी को नक्षत्रिय कर रहे थे, और उसी क्रम में नृपाणाम रुधिरौघेण यत्र चक्रे महान हरदान, वे क्षत्रियों के राजाओं के खून से पांच सरोवर पांच कुंड का निर्माण किए। और ईजे च भगवान राम यत्रा पृष्ठोपि कर्मणा लोकस्य ग्राह्यन निशो यथान्यो घा अपनुत्तय। परशुराम जी पांच कुंड का निर्माण किए क्षत्रियों के राजाओं के खून से। तो कुंड का कैसे निर्माण हो गया, और एक विचार के अनुसार परशुराम जी क्षत्रियों का संहार कर रहे थे, काट रहे थे, तो इतने क्षत्रियों को काटे कि खून की नदी बह गई, और नदी जा करके जिस गड्ढा में जिस सरोवर में गिरा वही कुंड हो गया। एक विचार। और दूसरा विचार है कि परशुराम जी राजाओं को पकड़ करके ले गए, 12,000 क्षत्रियों को पकड़ कर ले गए, और साथ में कई एक ऋषि मुनि भी गए, और वहाँ जा करके पहले कुंड बनाए, उसमें स्नान किए, उसको तीर्थ बनाए, इसके बाद राजा लोगों को काट करके उसी कुंड को उनके खून से भर दिए। यह श्लोक उद्धृत करके इस सिद्धांत को दिया गया। तो
वे पहले तीर्थ बना करके स्नान करके इसके बाद उसको खून से भर दिए। और इस विषय में कह रहे हैं कि निक्षत्रिय महिम कुर्वन राम शस्त्र भृतांबर, अवे क्षत्रियहीन कर दिए पृथ्वी को। 21 बार संहार किए थे। वे 21 बार क्यों संहार किए? श्रीधर स्वामी कहते हैं कि ऐसा लोक में प्रसिद्ध है रेणुका, उनकी माता 21 बार छाती पीटी। आप कथा जानते हैं, हाय हाय वंश में एक वीर हुए, अर्जुन उनका नाम था, बड़े ही वीर थे। अब वो कितना वीर थे इस बात का अनुमान कर सकते हैं कि रावण को बंदी बना लिए थे। है वंश के अर्जुन बड़ा पराक्रमी थे और दत्तात्रेय जी की आराधना किए, और दत्तात्रेय जी उनको 1000 बाह दे दिए, सहस्र बाहु अर्जुन कहते हैं, और 1000 बाह दे दिए। वो शक्ति थी। एक बार वो पिकनिक मनाने के लिए, बिहार करने के लिए वन में गए, तो नर्मदा जी के धारा को ही रोक दिए। आप लोग देखे होंगे नाली में पानी जाता है करहा में, तो छोटे छोटे बच्चे ऐसे पैर डालते हैं और पानी रुक करके करहा के ऊपर जाने लगता है, उसी में आनंद अनुभव करते हैं। तो सहस्र बाहु अर्जुन पूरा नर्मदा जी के धारा को ही रोक दिया, और उसी क्षेत्र में रावण भी गया था। रावण बहुत विलासी था, भोगी था, कई एक स्त्रियों के साथ गया था, कैंप लगाया था, और उसका कैंप ऊपर था। अब ये नर्मदा के धारा को रोक के तो पानी अब तट से बाहर जाने लगा, और पानी इतना फैल गया कि रावण का जो कैंप था उसमें पानी घुस गया, उसका सामान सब भींग गया। अब वो बड़ा गर्म हुआ, ये कौन पानी इधर ला दिया पानी, वो बड़ा गर्मी में आया। और तब तक सहस्र बाहु के सैनिक, सहस्र बाहु उसको अरेस्ट करने कि ये फतिंगा कैसा है, इसको 10 मुख है, और उसको बंदी बना करके बहुत दिन तक रखे थे, 6 महीना रखे, बाद में छोड़े। तो सहस्र बाहु का यह पराक्रम है कि रावण को बंदी बना दी। रावण के दृष्टि से देवता लोग भयभीत हो जाते थे, पृथ्वी डोलती थी, उस रावण को बंदी बना लिए थे। अब एक दिन वही सहस्र बाहु बिहार करने गए थे, जंगल में गए थे, और जंगल में जमदग्नि ऋषि का आश्रम था, उसके आश्रम पर चले गए। अब आश्रम पर गए तो जमदग्नि जी सोचे कि राजा आए हैं, इनका सत्कार होना चाहिए। तो राजा का और उनके जितने सैनिक थे सबको खूब अच्छा से खिला पिला दिए, सब खा पी लिए। तब उस सहस्र बाहु अर्जुन के मन में जिज्ञासा है कि साधु कहाँ से इतना माल ला दिया, इतने लोगों को भोजन करा दिया, ये इसकी क्या सिद्धि है? तो पता चला कि इनके पास गाय है, नंदिनी कामधेनु गाय है, वो गाय के बल से सबको भोजन करा दिए। और उसके मन में विचार है कि ऐसी गाय तो राजधानी में रहना चाहिए, साधु क्या करेगा, राजा के पास होनी चाहिए। और कुछ इजाजत नहीं लिया, अब गाय को हकवा दिया, बछड़ा भी रो रहा था, सब लोग चिल्ला रहे थे, गाय भी नहीं जाना चाहती थी, लेकिन वो कहा कि ले चलो। अब जबरदस्ती लेकर के चले गए। परशुराम जी उस समय नहीं थे, वे बाहर थे। वे जब आए तो पता चला कि सहस्र बाहु अर्जुन जबरदस्ती गाय को ले गया, सब लोग दुखी हैं, वो गए कि गाय को लौटा लेते हैं। वो गए और अकेले ही युद्ध किए, बहुत भयंकर युद्ध हुआ। सहस्र बाहु के बल को आप समझ ही रहे हैं, लेकिन वो अकेले ने, उसकी सारी सेना थी, लेकिन परशुराम जी अकेले और सबको परास्त कर दिए, उसके बांह को काटे
अब उसके गर्दन को भी काट दिए, गर्दन को काट दिए तब तो उसके पुत्र सब भयभीत हो गए, भाग गए, भाग गए। लेकिन उनके मन में तो आक्रोश था, वो बदला लेने की इच्छा थी। वे ठान लिए कि हमारे पिताजी का वध किया है, गर्दन काटा है, तो इसके बाप का भी गर्दन हम लोग काटेंगे। वो अवसर के तलाश में थे, कब ऐसा अवसर मिले। एक दिन पता वे कर लिए, ये जमदग्नि नहीं, परशुराम जी और उनके भाई भी आश्रम में नहीं है, और जमदग्नि जी हवन करके निश्चिंत बैठे थे, यज्ञशाला में बैठे थे। और उसी समय सहस्त्रबाहु अर्जुन के पुत्र गए और जमदग्नि जी के गर्दन को काट करके उनके मुंड को लेकर के भाग आए। अब इस घटना को देख करके रेणुका जमदग्नि की पत्नी बड़ी दुखी हुई और छाती पीट करके हे राम कहाँ हो पुकारी, और 21 बार छाती पीटी थी। और ऐसा प्रसिद्धि है कि इसलिए परशुराम जी 21 बार क्षत्रियों का संहार किए। और बाद में वे आए, पता चला कि वो मुंड लेकर के भागे हैं, वो गए परशुराम जी और अकेले जा करके अपने पिता के मुंड को वापस लाए और फिर उसको जोड़ दिए और उस शरीर में संज्ञान लक्षण, उनको पुनः शरीर की प्राप्ति हो गई। उस शरीर की विशेषता थी कि वो पूरा ज्ञानमय था, पहले और बाद के पूर्वा पर्व का ज्ञान की क्षमता हो गई। जो हो वो कह रहे हैं कि निक्षत्रिया महिम कुर्वन, वे क्षत्रिय का विनाश कर रहे थे। उसी क्रम में नृपाणाम रुधिरोघेण यत्र चक्रे महान हरदान, समंत पंचक क्षेत्र में बड़े बड़े दह बना दिए, कुंड बना दिए। और ईजे च भगवान रामो यत्रा पृष्ठोपि कर्मणा, और भगवान क्षत्रियों का संहार किए थे तो इसका प्रायश्चित भी किए, वे जा करके यज्ञ किए, समंत पंचक क्षेत्र कुरुक्षेत्र में यज्ञ किए। यज्ञ के लिए कुरुक्षेत्र का बहुत विशेष स्थान है, वेदों में परिचय दिया गया है कुरुक्षेत्र देव यजनम, देवता लोग यज्ञ करने के लिए कुरुक्षेत्र में आते हैं। देव लोक से देवता लोग यज्ञ करने के लिए कुरुक्षेत्र में आते, इतना पवित्र स्थान है। श्रीमद्भागवतम में आप पढ़ते हैं पुरुर्वा महाराज की कथा में ना, उर्वशी से कुरुक्षेत्र में भेंट हुई और देवता लोग वहां आते रहते हैं। और वहां परशुराम जी यज्ञ किए, भगवान की आराधना किए। यत्रा पृष्ठोपि कर्मणा, यद्यपि परशुराम जी पर कोई पाप नहीं लगा था, वे क्षत्रियों का संहार किए, एक बार करे या हजार बार करे, भगवान पर कर्म बंधन नहीं लगता। जीव और भगवान का एक महत्वपूर्ण अंतर यह है, भगवान पर कोई बंधन नहीं लगता है और जीव बंधन के अधीन है। ये बंधन नहीं लगा तो क्यों किए, यज्ञ क्यों कर रहे हैं। लोक से ग्राह्य नीसो, भगवान तो समर्थ हैं, उन पर कोई कर्म का प्रभाव नहीं आता है, लेकिन लोक को शिक्षा देने के लिए, जो संसारी लोग हैं तो उनको शिक्षा देने के लिए कि कोई पाप होता है तो प्रायश्चित करना चाहिए, कोई पाप बन गया तो प्रायश्चित करना चाहिए, और पाप रोज बनता है इसलिए रोज प्रायश्चित का विधान है। खास करके कोई गृहस्थी जीवन में है तो 5 जगह पाप रोज बनता है, तो उसके रेक्टिफिकेशन के लिए, उसके मार्जन के लिए 5 यज्ञ की व्यवस्था दी गई है। कोई पाप होता है तो प्रायश्चित करना चाहिए, लेकिन ये आदमी के लिए, लोक के लिए। भक्तों के जीवन में कोई पाप होता ही नहीं है, और कदाचित कोई पाप हो गई तो प्रायश्चित का विधान नहीं है। कारण यह है कि सबसे शुद्ध
सबसे प्रबल शुद्धि के कारण साधन में तो पहले लगे हैं, वे भजन कर रहे हैं, तो भजन करने से तो अधिक शुद्ध करने वाला कोई दूसरा कृत्य नहीं है, तो अब वो क्या प्रायश्चित करेंगे। लेकिन जो सामान्य जन है तो उनके लिए विधान किया गया है कि कोई पाप होता है तो प्रायश्चित करना ही चाहिए। तो लोक शिक्षा के लिए परशुराम जी वहाँ यज्ञ किए, तो कुरुक्षेत्र का परिचय यहाँ दिया जा रहा है और भी वहाँ की क्या क्या घटना है इसको हम लोग कल सुनेंगे। कल 10:30 से 1:30 बजे तक कथा का टाइम होगा, अभी थोड़े देर तक 2-4 मिनट कीर्तन करेंगे, इसके बाद इधर ही ब्रह्मचारियों का सन्यासियों का प्रभुपाद डिसाइपल का प्रसाद होगा, प्रसाद की व्यवस्था करेंगे, 2-4 मिनट कीर्तन करके समाप्त। हरे कृष्णा, गाइए कीर्तन कोई अभयांगरी कीर्तन कराइए, माइक दे दीजिए स्टैंड, 2-4 मिनट हॉल को खाली करना है समय से। नमो विष्णु पादाय कृष्ण पृष्ठाय भूतले मते भक्ति वेदांत स्वामी इति नामिने नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष सुन्नवादी पाश्चात्य देश तारिणे नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणी निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणी जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम